माजिद एंड ब्रदर्स की जानिब से नेक्स्ट जेन ईवी मोटर्स ईवी शोरूम 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बेहतरीन खूबसूरत बैटरी की गाड़ियां, जहां 35,999 से शुरू बैटरी की गाड़ियां हैं मौजूद, जिसको लाइसेंस आरसी नंबर प्लेट की जरूरत नहीं। हैदराबाद सिटी पुलिस की स्पेशल क्राइम टीम सीसीएस ने हबीबनगर पुलिस के साथ मुश्तरका तौर पर कार्रवाई करते हुए प्रिस्क्रिप्शन के बिना फरोख्त की जाने वाली नाइट्रोवेट गोलियों और चोको कफ सिरप के गैर कानूनी कारोबार का पर्दाफाश कर दिया। पुलिस को मौसूला खुफिया इत्तला पर 17 जुलाई को कार्रवाई करते हुए 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि 6 दिगर मुलजिमान फरार होने में कामयाब हो गए। गिरफ्तार होने वाले मुलजिमान की पहचान मोहम्मद सरवर उर्फ रहीम, उम्र 30 साल, जो कि पेशे से ड्राइवर है और मांगर बस्ती अफजल सागर मल्लेपल्ली के रिहायशी है, और साथ ही साथ मोहम्मद रब्बानी, उम्र 32 साल, ये पेशे से बैंड मास्टर है और ये भी मल्लेपल्ली अफजल सागर के रिहायशी है। फरार मुलजिमान की पहचान जम्मू भाई, महाधारी, वीरधारी, इच्छाधारी और अमन लाल व कोहिनूर बताया जा रहा है। कार्रवाई के दौरान पुलिस ने भारी मकदार में नशावर अद्वियात बरामद की, जिनमें 39,200 नाइट्राजोम 10 mg गोलियां, 18,300 निटकोर 10 mg गोलियां, 10,200 नाइट्रोवेट 10 mg गोलियां, 170 बोतलें चोको प्लस कफ सिरप की बोतलें शामिल है। मजमूई तौर पर 77,700 गोलियां और 170 बोतलें जब्त कर ली गई, जिनकी मजमूई मालियत तकरीबन 10 लाख रुपए बताई जा रही है। इब्तदाई तहकीकात में इंकशाफ हुआ है कि मुलजिमान ये अद्वियात बिदर से गैर कानूनी तरीके से हासिल करके हैदराबाद में बगैर किसी कानूनी इजाज़त के महंगे दामों में ज़रूरतमंदों में फ़रोख्त कर रहे थे। इन अद्वियात को ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल, आदि मुजरिम और दीगर अफराद नशे व फौरी तवन्नाई हासिल करने के लिए इस्तेमाल किया करते थे, जिसके बाद कई अफराद जराइम का इर्तिकाब भी करते रहे। पुलिस के मुताबिक ये अद्वियात दरअसल नींद की शदीद कमी, सीने के दर्द, खून की नालियों को आराम देने और बाज़ तिबी अमराज के इलाज के लिए सिर्फ मुस्तनीद डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही इस्तेमाल की जाती है। इनका गलत इस्तेमाल से चक्कर आना, गुनूदगी, जहनी उलझन, जिस्मानी तवाज़न में कमी और दिल की धड़कन तेज़ होने जैसी ख़तरनाक अलामतें पैदा कर सकता है। पुलिस का कहना है कि इस तरह के जराइम में मुलविस अफराद के खिलाफ आइंदा भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। जानते हैं मुकम्मल तफसीलात, पेश है नुमाइंदा रिपोर्टर शेख इब्राहिम की एशियन टीवी न्यूज़ चैनल के लिए खास रिपोर्ट। तो गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी। आज हमारे सीसीएस के स्पेशल ऑपरेशन टीम और हबीबनगर के पुलिस जॉइंट ऑपरेशन करके ये नाइट्रोवेट टैबलेट्स, जो सेडेटिव टैबलेट्स है, ये इतना बड़ा क्वांटिटी में बरामद किए हुए। ये एक्चुअली वेरी वेरी डेंजरस नाइट्रोजोलम कंटेंट रहता है इसमें। जो भी इसमें इस्तेमाल करते हैं वो लोग कम्प्लीटली इल्यूजन में जाते हैं, हेलुसिनेशन में जाते हैं और ज़्यादा पैमाने में वो लोगों को ताकत आती है। वो आने से वो कोई भी काम कर सकता है, कोई बॉडी भी काम कर सकता है, कोई क्राइम अगेंस्ट वुमेन कर सकता है, कोई चोरी भी कर सकता है। सो दे कैन यूज द वेपन आल्सो। सो दीज आर ये इतना पैमाने में एक आदमी एक घर पे स्टोर करने से इट इज़ अ टोटली इलीगल एक्टिविटी। सो ये भी इंट्रोडक्शन में बताया गया है। वहाँ पर ये बीदर से मंगवा रहे एक मोहम्मद सरवर बोल के इन्हें स्टोर करा है और एक रबानी बोल के इन्हें ट्रांसपोर्ट कर रहा है। और इसके अलावा एक फैमिली भी इसके पीछे है पूरा, वो जम्मू भाई बोल के, उनको उनके फैमिली एंटायर उन और उनके फैमिली मेम्बर्स भी इन्वॉल्व है। ऑलरेडी रिसेंटली एक केस में उनका दो बेटे को हम अंदर करवाए। से ये ऑपरेशन रिसेंटली हम ऑपरेशन थंडरबोल्ट बोल के पूरा मगर बस्ती में 1100 ऑफिसर्स से और कांस्टेबल से पूरा डिफरेंट विंग्स इन्वॉल्व होके पूरा कार्डन सर्च करे हैं। कार्डन सर्च करने के बाद आपको ऑलरेडी पता है मीडिया को जो जो बरामद हुए आपको दिखाए हैं। इसके अलावा विदिन 10 डेज तक इतना बड़े पैमाने में हमारे ये बरामद हुए ये साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस। ये कोई भी यूज़ करना नहीं, एक्चुअली इस प्रिस्क्रिप्शन के अलावा कोई यूज़ नहीं करना है। और इतने पैमाने में उन्हें इतना क्वांटिटी में रखना इलीगल है। उनका जो भी है इन्हें
एक टैबलेट को 50 रुपीज़ से लेकर 100 रुपीज़ बेच रहा है। और ये खाने से जो पब्लिक जो भी खाता है वो कंज्यूमर ही विल बिकम टोटली इंटॉक्सिकेटेड। सो ऐसा टीम ये इंफॉर्मेशन ला के ये जॉइंट ऑपरेशन करके ये पूरा बरामद किया और 2 लोगों को अरेस्ट करे। इसके अलावा 3 लोग अभी अरेस्ट करना है और 2 लोग ऑलरेडी जेल में हैं। जो इसको बेच रहे हैं यहाँ बीदर से ला रहे हैं उनको भी हम केस में बुक करवाएंगे। थैंक यू। 18 साल से कम उम्र के लड़के और लड़कियों के लिए अजीम पेशकश। हैदराबाद दक्कन में एक नुमाया नाम माजिद एंड ब्रदर्स की जानिब से नेक्स्ट जेन ईवी मोटर्स ईवी शोरूम जो बहादुरपुरा चौराहा किशनबाग रोड हैदराबाद में मौजूद है, जहां पर आपकी ख्वाहिश के मुताबिक 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बेहतरीन और खूबसूरत बैटरी की गाड़ियां मौजूद, जिसको लाइसेंस आरसी नंबर प्लेट की जरूरत नहीं है। इस गाड़ी को कम उम्र लड़के लड़कियां स्कूल और कॉलेज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इनके अलावा औरतें और सीनियर सिटीजन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें 10 ता 12 मॉडल्स दस्तयाब है, जिसकी कीमत सिर्फ 35,999 से शुरू होकर 86,999 पर खत्म होती है, जिसमें मोटर और कंट्रोलर की वारंटी 2 साल है, बैटरी चार्जर की वारंटी 1 साल है। ये तमाम मॉडल्स नेक्स्ट जेन मोटर्स बहादुरपुरा पर मौजूद है। मजीद तफसीलात के लिए 9246109197 या फिर 9246209197 पर रब्त करें।